ग्रीनटेक भारतामध्ये इलेक्ट्रिक व्हेकल्सची ई व्ही एस वाढती मागणी लक्षात घेऊन नाशिक मधील नागरिकांसाठी एक आनंदाची बातमी आहे आज नाशिकमध्ये मध्ये ग्रीनटेक ऑटोमोबाइल्स या इलेक्ट्रिक व्हेकल्स शोरूम चे मोठ्या उत्साहात उद्घाटन झाले या शोरूमला रिलॉक्स ई व्ही कंपनीची अधिकृत नाशिक डिस्ट्रीब्युटरशिप मिळाली आहे त्यामुळे आता नाशिककरांना रिलॉक्सच्या ई स्कूटर्स तसेच लहान माल वाहतूक करणाऱ्या ई गाड्या खरेदी करता येणार आहेत याची वैशिष्ट्य म्हणजे या ई व्ही गाड्या अतिशय परवडणाऱ्या दरात फक्त रुपयांपासून उपलब्ध आहेत या गाड्यांची प्रमुख वैशिष्ट्य म्हणजे त्या केवळ तीन पॉईंट पाच तासात चार्ज होतात आणि एकदा चार्ज केल्यावर ऐंशी किलोमीटर पर्यंत धावतात विशेष म्हणजे या गाड्यांचा देखभाल खर्चही खूप कमी आहे या ठिकाणी विशेष आणि खास ऑफर म्हणजे शोरूमच्या उद्घाटनानिमित्त कंपनीने एक जानेवारी पर्यंत गाडी खरेदी करणाऱ्या ग्राहकांना पाच हजार रुपयांचा विशेष डिस्काउंट जाहीर केला आहे या लहान मालवाहतूक गाड्या भाजीपाला विक्रेते डीमार्ट स्विगी आणि झोमॅटो डिलिव्हरी पार्टनर्स अशा व्यावसायिकांसाठी अत्यंत उपयुक्त ठरणार आहेत या दालनाचे उद्घाटन सलीम खान इक्बाल खान इम्रान मेमन दिलावर मेमन इब्राहिम मेमन आणि उपस्थित आदी मान्यवरांच्या हस्ते संपन्न झाले शिवसेना उभाटा गटाचे नेते प्रथमेश गीते यांनी यावेळी या शुभारंभ प्रसंगी शुभेच्छा दिल्या तर याबाबत अधिक माहिती देत या दालनाचे प्रमुख यांनी नाशिककरांना या ठिकाणी आवश्यक भेट द्यावी असे आवाहन करण्यात आलं आहे नमस्कार आज असीम भाई इम्रान भाई यांनी मिळून रिलॉक्स म्हणून एक नवीन ब्रँड आपल्या इलेक्ट्रिक व्हेकलचा नाशिक मध्ये आणलेला आहे अतिशय उत्तम प्रकारे या गाड्या आहेत यामध्ये टू व्हीलर त्याचबरोबर कमर्शियल एक व्हेकल आहे याचा याच्या आज उद्घाटन झालेलं आहे माझ्या तमाम नाशिककरांना विनंती आहे सर्वांनी या शोरूमला भेट द्यावी आणि पर्यावरणपूरक अशा गाड्यांचा वापर हा झाला पाहिजे आणि इम्रान भाई आणि भाई यांच्या पुढील वाटचालीस माझ्या छत्रपती सेनेच्या तर्फे मी शुभेच्छा देतो आज नाशिकमध्ये रिलॉक्स ई या टू व्हीलर बाईकच्या शोरूमचं उद्घाटन झालं आहे खरंतर आसिम खान व त्याच्या परिवाराला मी माझ्यातर्फे शुभेच्छा देतो आणि सर्व ना समस्त नाशिककरांना मी विनंती करतो की त्या ई व्ही बाईकचा वापर आपल्या शहरात जास्त झाला पाहिजे जेणेकरून मुक्त आणि पर्यावरणामध्ये जो आपल्या वा, वा, वायू प्रदूषणाचा प्रॉ हे होतो या बाईक वापरल्यानंतर तो होणार नाही आणि शहरातल्या सर्व नागरिकांना माझं विनंती आहे की नगर येथील मॅजेस्टिक रुमठा मॅजेस्टिकमध्ये रिलॉक्स नावर से यह शोरूम उद्घाटन है मैं माजे तरफे माजा, माजा परिवार तरफे शुभेच्छा दी थो हेलो नमस्ते आ, मैं आसिम खान रिलॉक्स नाम से हमने एक ईवी का ब्रांड स्टार्ट किया है यहाँ पे आउटलेट स्टार्ट किया है इंदिरा नगर कमोद नगर के अंदर रिलॉक्स ईवी ये बहुत ही अच्छा ब्रांड है मेक इन इंडिया है मेड इन इंडिया है काफ़ी अच्छे टाइप के इसके जो है फीचर्स से गाड़ी होकर टू व्हीलर है थ्री व्हीलर है और इसकी ओपनिंग आज की है इसका उद्घाटन आज हुआ है हमारे बड़े पप्पा इकबाल खान सलीम खान के नाम से दिलावर मेमर और इब्राहिम मेमर इन लोगों ने ओपनिंग की है हमारे छोटे भाई जो है ये पूरा संभालते हैं जैद खान तो आप आइए फर्स्ट ऑफ जनवरी तक हमने इसका जो है अच्छे ऑफर्स रखे हैं फीचर्स अच्छे गाड़ी के अंदर प्लीज़ नासिक करो आप आइए यहाँ पर विजिट कीजिए नमस्ते कंपनी या व्री विभागा के प्रमुख यानी यह या वाहना बाबत अधिक माहिती दिली। ये टू व्हीलर एक लोडर व्हीकल है जो कि ट्रांसपोर्ट के लिए काम आता है यहाँ पे ये देखेंगे ये डिस्क ब्रेक गाड़ी है 12 इंच के टायर के साथ आएगा दोनों डिस्क ब्रेक आएगा आगे पीछे यहाँ पे डिस्प्ले आएगा यहाँ पे आप अभी देखेंगे ये सीट के लिए है सीट का जो ऑप्शन है यहाँ पे नीचे कुछ डॉक्यूमेंट्स वगैरह रखने के लिए पेपर्स वगैरह रखने के लिए ये आपको काम आएगा यहाँ पे देखेंगे तो ये बैटरी का जो खुल के यहाँ पे बैटरी आपका आता है यहाँ पे ये यह बैटरी का ऑप्शन है यहाँ पे बैटरी को रखना है ये ऐसा नंबर प्लेट आएगा ग्रीन नंबर प्लेट इसके अंदर आएगा इसको अगर आप किसी को बैठ के लेके जाना है कुछ काम के लिए पर्सनल काम के लिए जाना है तो इसको सीट के जैसा यूज कर सकते हैं अगर आपका समझो कुछ अगर बिजनेस है कुछ अगर आपका किराना वगैरह का शॉप है कुछ कुरियर का शॉप है इसको ऐसा खोल के आप डाइपिड बना के इसके ऊपर बॉक्स वगैरह रख के आप इसको लेके जा सकते हैं कर सकते हैं इसको यहाँ पे अगर खोल देंगे तो ये दोनों साइड ये खुलता है ये फुटरेस है इसके ऊपर भी आप बॉक्स वगैरह रख के आप अच्छे से इसको पैक करके बांध के अच्छे से इजीली एकदम आप लेके जा सकते हैं यहाँ पे ये फुट आएगा जिसको पैर रखने के लिए ड्राइवर जो चलाएगा उसके लिए पैर रखने के लिए आएगा ये है इस वोल्टेज फोर्टी ए एच की बैटरी आएगी एक चार्जिंग में ये अस्सी किलोमीटर चलेगा इसके अंदर बैटरी रिमूवल है बैटरी निकाल के भी आप चार्जिंग कर सकते हैं अगर आपको डायरेक्ट चार्जिंग करना है तो आप डायरेक्ट भी चार्जिंग कर सकते हैं और ये एक चार्जिंग में अस्सी किलोमीटर चलेगा बैटरी की जो वारंटी आएगी वो बैटरी का वारंटी रहेगा तीन साल का चार्जर मोटर कंट्रोलर का रहेगा एक साल के लिए मेरा नाम शमीम शेख है मैं रिलोक्स में एज ए रिजनल सेल्स हेड के पोस्ट पे ज्वाइन हुआ हूँ मैं पूरा महाराष्ट्र देखता हूँ एंड यहाँ पे हमने नासिक में एक शोरूम ओपन किया है ग्रीट टेक ऑटोमोबाइल के नाम से जिनके ऑनर है आसिम खान जी एंड इमरान भाई है यहाँ पे हमारे लो स्पीड व्हीकल एंड लोडर सेगमेंट व्हीकल है जो कि ट्रांसपोर्ट व्हीकल के लिए काम आता है जिससे लोगों का रोज़गार चलता है एंड ये गाड़ी मल्टी यूटिलिटी यूज़ के लिए किया जाता है जैसे कि आप देखेंगे कि इसके लिए आपको लोडर गाड़ी में लोगों का ट्रांसपोर्ट के लिए कुरियर वगैरह हो गए जो पानी के बिस्लरी वाले हो गए इन सभी के यूज़ में आता है ये डीमार्ट वगैरह राशन वगैरह के लिए ये बहुत काम आता है थैंक यू सर हमारे पास लो स्पीड व्हीकल में है जैसे कि सबसे लोएस्ट है अगर देखेंगे साठ हजार रुपये से स्टार्टिंग है हमारा प्राइस एंड एक लाख चालीस हज़ार रुपये तक है मेरे पास सेवन वेरिएंट का मॉडल्स है जिसमें स्कूटर सेगमेंट में हमारा दो मॉडल है एंड लोडर सेगमेंट में हमारा फाइव मॉडल्स है जो कि टू व्हीलर में है लोडर सेगमेंट में एंड थ्री व्हीलर में है काफ़ी हमने अपग्रेड किया हुआ है जो कि जिसको बोलते हैं ढाला वाला गाड़ी उसमें भी है हमारे पास जिसके अंदर ब्लूटूथ एन कार्ड ये सब चीज़ें इंक्लूडेड है तो इन सब चीज़ों का एक बेसिक यूज़ किया जाता है जैसे लोगों को जो हमारे ब्लू कलर वाले भाई रहते हैं उनको कभी म्यूजिक वगैरह सुनना है कभी कुछ करना है तो वो उसके लिए उनको काफ़ी अच्छा यूज़ होता है एंड इनसे लेके जाने आने में इनको जो हमारा जो टेम्पो वग़ैरह बुक किया जाता है उससे कॉस्ट बचत होता है एंड ये एक चार्जिंग में अस्सी किलोमीटर सौ किलोमीटर रेंज का हमारे पास गाड़ी है जिससे उनका लोड का प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है एंड ट्रांसपोर्ट व्हीकल का भी वजह से ट्रांसपोर्ट का भी प्रॉब्लम इनका सॉल्व हो जाता है ग्रीनटेक ऑटोमोबाईल शोरूमचे मालक आसिम खान आणि इम्रान मेमन आवेज मेमन असून शोरूम कमोदनगर इंदिरानगर मुंबई आग्रा हायवे ते रुंगठा मॅजेस्टिक या ठिकाणी आहे नाशिकमध्ये ग्रीन मोबिलिटीच्या दिशेने हे एक मोठे पाऊल असल्याचे म्हणावे लागेल यावेळी सलीम खान प्रथमेश गीते अमोल दिनकर पाटील चेतन शेलार निलेश शेलार जैद खान हाजी चिराउद्दीन कोकणी हुझेपा कोकणी आणि स्खान आदी उपस्थित होते न्यूज ट्वेंटी महाराष्ट्र नाशिक